जापान में ज्यादा बर्फ पड़ने की वजह से लोगों के घरों के बाहर लगे ड्रेनेज पाइप में ऐसी बर्फ जम जाती है, इसलिए वहाँ के लोग घरों के बाहर ड्रेनेज पाइप की जगह इस तरह की चेन्स को लटकाना पसंद करते हैं। इन्हें रेन चेन्स कहा जाता है। रेन चेन्स को लटकाने के कई सारे फायदे हैं। एक तो कभी पानी के ब्लॉकेज की समस्या नहीं आती है और ये देखने में बहुत ट्रेडिशनल और सुंदर लगती है। नंबर 2, नॉर्वे के पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोग मुर्गियों को इस तरह केज में बंद करके छोड़ देते हैं, लेकिन सवाल ये आता है कि ऐसा करते क्यों है। दरअसल जब भी इन मुर्गियों को खुले बाड़े में छोड़ा जाता था तब शिकारी पक्षी जैसे कि ईगल इन मुर्गियों को अपने साथ उड़ाकर ले जाते थे। इससे परेशान होकर वहाँ के फार्मर्स ने दिमाग लगाया और इन मुर्गियों को लाइट वेट पिंजरे में बंद करके छोड़ने लगे। इससे मुर्गियां बाहर जाकर खाना भी खा लेती थीं और शिकारी पक्षी इनका शिकार भी नहीं कर पाते थे। इंस्टाग्राम पर फालतू रील्स देखने से अच्छा है पेज को फॉलो करो और हर बार कुछ नया जानो।